वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल है सब दोस्त? खैरियत से हैं? उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। दिन का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक के साथ। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबील उम्मी व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम तस्लीमा। तो गाइस, बारिश के बाद आज हमारा एक पहला व्लॉग है, क्योंकि बारिशों ने काफ़ी तंग किया हुआ था। क्योंकि देसी लाइफ है, हर चीज़ पे देसी जुगाड़ है, तो इसी वजह से बस वीडियो बनाना मुश्किल हो जाता है। क्योंकि आप देख रहे हैं बकरियाँ बाहर धूप पे खड़ी हो गई हैं, सर्दियाँ वापस लौट कर आ गई हैं। बकरी को उधर ही बांधा हुआ है, बकरियों को खोला है। बकरी को इसलिए बांधा है क्योंकि बकरा फिर से मस्तियाँ करने लगा है। मौसम थोड़ा गर्म हो गया तो बकरा फिर से मस्ती करने आ गया। बेबीज़ को भी खोल दिया है, वो भी खोल रहे हैं। और ये बेचारी चिल्ला रही है कि मुझे ज़्यादा दूध पिलाओ, लेकिन नहीं, दूध है कम। तो हमने बकरियों को खोल दिया। हमने कहा चलो ये थोड़े घूम फिर लेते हैं, और हम यहाँ पे अपने रैबिट्स को दे देते हैं उनकी फेवरेट खुराक। आज बच्चू ये लीजिए। ये तो एक तो लेके भाग गई। अब गाइस दूसरे वाले को ढूंढना पड़ेगा कि दूसरा वाला कहाँ चला गया। ये रहा, ये लो बिट्टू बिट्टू, शाबाश शाबाश शाबाश। ये भी लेके भाग गया। इस जगह की हमने रिपेयरिंग की है गाइस, काफ़ी ख़राब हो गया था। हमने कहा चलो ये जगह रिपेयर हो जाए। सफाई अभी तक नहीं की, अभी सिर्फ रिपेयर किया हुआ है। बाकी ये हाल बना हुआ है जगह का। यहाँ के लिए हमें और नरम मिट्टी लेके आनी है, लेकिन चूँकि बारिश है उस वजह से रास्ते सारे गीले हैं, तो अभी तक इसलिए नहीं लेके आए। तो आज हमने सोचा है कि बकरियों को निकालते हैं चराई के लिए बाहर, तो बकरी को थोड़ा चराते हैं। और गाइस प्लीज़ आप लोग वीडियो ऐसे ही देख रहे हैं, सब्सक्राइब भी कर लिया करें चैनल को। आप लोगों को कुछ नहीं जाएगा, हमारी हौसला अफजाई हो जाएगी। हम लोग और मज़ीद आपके लिए वीडियो बनाएंगे प्यारी प्यारी। तो आज बकरियों को इंशाल्लाह लेके जाएंगे बाहर चराने के लिए। तो हमारे साथ चलते हैं, बकरियों को बाहर चराते हैं। तो गाइस हमने बकरी निकाल ली हैं, इस वाली को बांध दिया है, क्योंकि ये बकरी शैतानी बहुत करती है, भागती रहती है। फिर चूँकि रमज़ान है, बंदे को थका देती है अच्छी खासी। और आज तो उन बकरियों ने भी हमारा गलत रास्ता पकड़ लिया है। कुछ ख़ास घास है नहीं, लेकिन चलो जानवर खुश हो जाएंगे, थोड़े थोड़े घूमेंगे फिरेंगे। ये हमारी आंटी जी, आंटी जी हमारी 24 घंटे इसने कहा कि हमें सीरियस ही रहना है, हमें खुश नहीं होना। तो आज का मौसम तो बिल्कुल साफ़ है दोस्तों। देखिए आप लोग देख सकते हैं कि कैसा खूबसूरत मौसम है आज। ये बकरियों ने तंग लाजमी करना है। बकरियों को कवर कर लिया, इधर लेके आऊँगा, इधर ही चलो। दाएं भाई नहीं जाना, उस वाली को बांधा है हमने, क्योंकि वो शैतानी बहुत करती है, कभी इधर भागती है कभी उधर भागती है। गाइस प्लीज़ लाजमी कमेंट करें, अपना मशवरा दें, क्योंकि चराई भी हो रही है, इनको भूसे भी खिलाया जा रहा है, कल भी खिलाया जा रहा है, और घी भी हल्का दे रहे हैं, लेकिन फिर भी सेहत नहीं बना रहे। पता नहीं चला कि मौसम की वजह से ऐसे हो रहा है, और दूध भी दिन ब दिन इनमें कम होता जा रहा है। और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें गाइस, शेयर भी करें। एक सब्सक्राइब करने से आप लोगों का कोई नुकसान नहीं होगा, हमारी हौसला अफजाई हो जाएगी। तो हम आपके लिए मज़ीद खूबसूरत वीडियो बनाएंगे। और गाइस ये तो कंफर्म हो गई है गबन की, 3 महीने इसके पूरे हो गए और इसने हवाना बनाना शुरू कर दिया है। और इसका अभी तक नहीं पता चल रहा, इसके 3 महीने में अभी कुछ दिन रहते हैं, और ये पुरानी गाय हैं, तो पता नहीं कब से हवाना बनाना स्टार्ट करेगी। आप लोगों को पता हो तो प्लीज़ हमें मशवरा दें कि बकरी इस टाइम से, जो बड़ी बकरी होती है तो उस टाइम से हवाना बनाना शुरू करती है। तो गाइस हम चलते हैं घर की तरफ, क्योंकि उधर बकरा भी चिल्ला रहा है। बकरे को चूँकि बांधा रखा है,
तो वो भी चिल्ला रहे हैं और बकरियों के बच्चे भी चिल्ला रहे हैं, तो उनके लिए भी हम थोड़ा थोड़ा घास तोड़ लेते हैं। तो उनको घास देते हैं ताकि वो अभी के लिए चुप हो जाए। हाँ गाइस, हम पहुंच गए घर, सारे बच्चे धूप में इकट्ठा होके। जैसे मैं अंदर आया हूँ मेरे पीछे आ गए कि हमारी माएँ कहाँ गई हैं। और ये बकरा गुस्सा हो रहा है, बाकी बकरियों को लेके गए, मुझे क्यों नहीं लेके गए। मैं कल मैं इसको लेके जाने की गलती मैंने कर ली थी। अब मैं इसको लेके गया हूँ तो बाहर इसने जो मुझे मारा है ना, तो मैं आप लोगों को नहीं बता सकता कि इसने मुझे कितना ज़ोर से मारा है। और हमारी रैबिट्स अभी तक लगी है ना, रैबिट खा रही हैं। तो ये गाइस हमारा स्टोर रूम है, यहाँ पे हमारा भूसा रखा हुआ था। बस अब ये ख़त्म होने पे आ गया है, ये भी ख़त्म हो रहा है। ये हमारी बेबीज सारी चिल्ला रही हैं कि हमारी मम्मी डैडी कहाँ पर हैं। तो गाइस मैं इनके लिए थोड़ा सा घास लेके आता हूँ। हाँ तो गाइस हमारे इस पौधे ने भी फूल देने शुरू कर दिए। ये अलूचा है, अलूचे का पौधा है। और ये रहे हमारे कबूतरों के कुड्डे। ये हमारे असील चूजे हैं जो बाहर घूम रहे हैं अभी तक। हमारे इन पौधों ने भी फूल देना स्टार्ट कर लिया है। ये है खुबानी का पौधा। ये फूल अगर आप लोगों को दिखाई दे रहे हो इसमें, तो अभी स्टार्ट हुए, इंशाल्लाह कुछ दिन में ये एकदम से फैल जाएंगे। और ये भी है आलूचा, जो मैंने आलूचा और खुबानी यही तो मैंने ज़्यादा लगाए हैं। और ये हमारे आड़ू का, तो ये तो फूल गिरा दिए हैं और ये आड़ू पकड़ना इसने स्टार्ट कर लिया है। जहाँ जहाँ फूल लगा था वहाँ से आड़ू निकलना स्टार्ट हो गया है। हाँ तो गाइस, हमारे और जानवर बांधे हैं, एक गाय है, एक बछड़ी है, और ये हमारे गंदम है माशाल्लाह। बस गंदम ने भी अपने निकाल दिया है, तो इंशाल्लाह बस ये भी रमज़ान के बाद पक जाएंगे। गाइस देसी लाइफ है, देसी स्टाइल है, सब कुछ खुद करना पड़ता है। शहर में तो हर चीज़ आसानी से अवेलेबल हो जाती है, लेकिन देहात में आपको सब कुछ खुद करना पड़ता है। जैसे गंदम की कटाई वगैरह, थ्रेशर वगैरह, ये सब कुछ। ये हमारा लहसुन, और ये हमारे लहसुन का खेत जो हमने अपने जानवरों के लिए काश्त किए। 2 खेत हमने काश्त किए। तो यहाँ पे कुछ तैयार पड़ा हुआ है, तो इसी को उठाकर हम लेके चलते हैं। चलो भाई चलो, ये अच्छा हुआ कि तैयारी मिल गया, काटने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इतना ही बहुत होगा इनके लिए। ये तो घर पहुंच गए हैं। हमारी बेबी चिल्ला रही है कि हमारी मम्मी कहाँ है। मैं कह रहा हूँ कि मम्मी को छोड़ो, आप लोग ये ताज़ा ताज़ा घास खाओ। बस ये इनके लिए बहुत होगा। और यहाँ पे बकरा कह रहा नहीं मुझे दो, मैंने कहा ना ये तो लो तुमने, कम खाओ। अबे नहीं, क्या हो गया, ध्यान से। अबे जोटू अभी निकल दिया। ये देखिए जगह से हमारी बेबी शौक से खा रहे हैं। अभी इन लोगों ने हल्का हल्का खाना स्टार्ट किया है। थोड़ा सा खाना खाएंगे तो इनकी सेहत अच्छी बनेगी। हमारी रैबिट से उसका कैरेट गिर गया है। ये रहा, ये लो बुटू। ये भी लो। जाओ, ये देखो फीमेल उसे लेके
भाग गई है। गाइस इसके लिए हमने ये लकड़ी की बनाया हुआ है लकड़ी से, लेकिन ये लोग गंदा कर देते हैं। तो आप लोगों ने क्या राय है कि लकड़ी की सही है, फिर इनके लिए मैं मिट्टी का खड्डा बनाऊं। तो हमारा बकरा और बेबीज लग गए हैं गाने पे। हम निकलते हैं बकरियों की तरफ ताकि वो किसी के खेत में ना चले जाए। ये गाइस निकल आए हैं, हमारी कुछ बकरियां यहीं पे चल रही हैं और कुछ बकरियां उधर चली गई, भाग रही हैं। हाँ दोस्तों, बकरी ने दिखा दिया भगा भगा के, उधर किसी और के खेतों में चली गई थी। वो वाली बकरी हमारी आंटी बकरी है, आंटी बकरी वही वाली। खेतों में पानी भी बहुत खड़ा है तो इस वजह से बकरियां शौक से नहीं खा रही। हाँ तो गाइस चलते हैं घर की तरफ। ये तो अभी भी चल रही है लेकिन मैं थक गया हूँ क्योंकि आज धूप भी काफ़ी तेज़ है। तो इसने भी कहना है कि चलो घर चल रहे हैं। ये चलिए घर की तरफ, चलो। मैं उस तरफ से जाके उसको गोल जाता हूँ। तो कहा इसने भी कहा कि गर्मी हो गई है, चलते हैं घर की तरफ। तो हमने कहा चलो आपको भी हम घर पहुंचा देते हैं। बकरियां तंग हो गई हैं क्योंकि धूप तेज है, तो बकरियों को ज़्यादा धूप पसंद नहीं है। गाय जानवर को घर पहुंचा दिया है, पानी पिला दिया है, उन दोनों को बांध दिया क्योंकि ये दाना बहुत शैतानी करती है। और उनके अलावा ये सब एंजॉय कर रहे हैं। बेबी इसको पिंजरे में बंद कर दिया क्योंकि फिर माओ को तंग करते हैं। 24 घंटे बस माओ के पीछे भागते रहते हैं। तो गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। और दुआओं की दरख्वास्त, रमज़ान का महीना है, ख़ुद भी तिलावत करें, दूसरों को भी तिलावत की दावत दें और 5 वक़्त की नमाज़ की पाबंदी करें। हमारे लिए भी दुआ करें। अल्लाह हम सबका हामी और नासिर हो। अल्लाह हाफ़िज़।